सो गाइस आज हम लेके आए हैं सैमसंग का गैलेक्सी A03। इसमें प्रॉब्लम है, साउंड प्रॉब्लम है, जो कि रिंगर साउंड माइक किसी भी प्रकार का जो है आवाज़ नहीं आ रहा। ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे स्पीकर लगा हुआ है, नीचे से खोला हुआ भी नहीं है, सिर्फ ऊपर से जो है मैं इसका शील्ड निकाला हूँ। और अभी जो है इसके अंदर जो है चेक करेंगे साउंड में क्या प्रॉब्लम आ रहा है। तो चलिए यहाँ पे मैं एक बारी कोई सॉन्ग या गाना वगैरह बजा के और आपको चेक कराता हूँ। तो यहाँ पे म्यूजिक में कोई सॉन्ग नहीं है, वीडियो के पास देखते हैं। तो यहाँ पे वीडियो सॉन्ग मिल रहा है, इसको चला के देखते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं जैसे कि गाना चल रहा है यहाँ पे और वॉल्यूम जो है फुल है, बट यहाँ पे आवाज़ बिल्कुल भी शो नहीं कर रहा, आवाज़ नहीं आ रही। तो चलिए गाइस इसको जो है फटाक से हम नीचे की तरफ स्पीकर की तरफ ओपन करेंगे और फिर चेक करेंगे क्या प्रॉब्लम आ रहा है। सो गाइस पहले तो मैं इसका जो स्पीकर है उसको जो है चेक करूँगा मीटर से, स्पीकर जो है वो ओके है या नहीं। तो मैंने मल्टीमीटर को बजर मोड पे रखा हुआ है। सो आप देख पा रहे हैं स्पीकर जो है ओके कंडीशन में है, यहाँ पे दोनों तरफ वॉल्यूम मिल रहा है। अभी हम चेक करेंगे जो हमारा चार्जिंग पत्ता है उसके ऊपर साउंड का जो रीडिंग जो मिलना चाहिए वो क्या आ रहा है। आप देख सकते हैं कि जो रीडिंग है वो हमें एक तरफ रीडिंग मिल रहा है और दूसरी तरफ देखने को आप देख सकते हैं। जब भी चेक करते हैं दोबारा से, ये देखिए दूसरी तरफ जो है ग्राउंड नज़र आ रहा है। तो एक तरफ रीडिंग मिल रहा है, दूसरी तरफ ग्राउंड आ रहा है। तो कहीं ना कहीं जो है शॉर्ट बना हुआ है और इस शॉर्ट के कारण ही जो है आवाज़ नहीं आ रहा। ये शॉर्ट या तो फिर इस पत्ते के अंदर हो सकता है जो कि डिस्प्ले के थ्रू जो यहाँ पे आ रहा है, या फिर चार्जिंग मदरबोर्ड ये भी ख़राब हो सकता है। तो चलिए इसको फाइंड करते हैं। यहाँ पे एक तरफ रीडिंग और एक तरफ ग्राउंड। ये ग्राउंड है और यहाँ पे रीडिंग है, रीडिंग भी प्रॉपर नहीं आ रहा है। ये देखिए आप 180 179 ऐसा कुछ आ रहा है, बल्कि जो रीडिंग आना चाहिए था वो 500 के आसपास रीडिंग आना चाहिए। चलिए एक बार जो है हम इसको क्लीन करके देखेंगे। यहाँ पे मैं एसीटोन से जो है इसको क्लीन करूँगा ताकि कहीं कुछ अगर कार्बन या अटैच हो तो वो क्लियर हो जाए। सो गाइस ऐसे अगर ये साउंड की लाइन शॉर्ट होगी तो ये कहीं पर भी आवाज़ नहीं निकालेगा, ना तो रिंगर बजेगा, ना ही माइक में आवाज़ जाएगी, और ना ही जो स्पीकर है उसमें प्रॉब्लम आ जाएगी। तो एक लाइन शॉर्ट होने की वजह से हमें कहीं पर भी जो है साउंड देखने को नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे मैंने जो क्लीन किया है और उसके बाद जो है पत्ते को
तो ये डिस्प्ले वाला पत्ता है, इसको हमने लगा दिया है। और अभी जो है जो चार्जिंग वाला जो है पत्ता, इसको भी थोड़ा क्लीन करके और लगा के चेक करेंगे। अगर ये ठीक होता है तो ठीक है, वरना फिर इसकी जो साउंड आईसी है उसको हमें चेक करना होगा। तो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है मुझे रीडिंग देखने को मिला 500 के आसपास। दोनों तरफ जो है 500 के आसपास रीडिंग आ रहा है, जो कि पहले यहाँ पे शॉर्ट आ रहा था। अभी यहाँ पे प्रॉपर रीडिंग आ रहा है। तो चलिए गाइस इसको हम एक बार ऑन करके और साउंड को जो है देखते हैं क्या आ रहा है, क्या बज नहीं रहा। तो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे साउंड जो है अभी जो वॉल्यूम है जो आने लगा है, ये देखिए आप गाने की आवाज़ आ रही है। तो गाइस थैंक यू गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पे जाइए, वहाँ पे आपको काफ़ी वीडियो देखने को मिलेगा। तो गाइस अगर ये प्रॉब्लम ऐसे सॉल्व नहीं होता है तो इसका साउंड आईसी है वो हमें चेंज करना होता। बट जो प्रॉब्लम था वो कहीं कोई कार्बन या ऐसे जो शॉर्ट था वो निकल गया। थैंक यू।